फास्ट भिडियोटी को देखि नियंतु। ये वीडियो देख सारा पर आपण मानक मन तो दुख निश्चय लगी कहीं चढ़ई मानकर मृत्यु एत अधिक होता फिंगापी 3 बस्ता मृतदेह पुरा जाइथिला। एनएच प्रोजेक्ट पाई केरल मल्लापुरम नामक गोटे जगार एभला घटना घटी। अब केत मनीष मैंने भूली जाऊँ ये पृथ्वीटा केवल आम मानक रहा जगह अन्य जीवजंतु नुहे। आशा करुँची एभलिया घटना जमीती ओडिशा रे न देखिया पाई मिलू।